हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल सनी हिंदी पर। दोस्तों, आप भी अगर सैमसंग कंपनी का मोबाइल यूज़ करते हैं तो दोस्तों आपको इस फ़ोन में कभी ना कभी एक प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है कि आपके फ़ोन की जो साउंड है वो दोस्तों बिल्कुल बंद हो जाती है। आपको कॉल आती है वो भी बिल्कुल नहीं सुनाई देती है, या दोस्तों आप कोई वीडियो या गाना प्ले करते हैं उसकी भी दोस्तों आपको साउंड नहीं सुनाई देती है। अगर दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम आती है तो आपने इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है, आज की इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों, इसमें मैं आपको 3 ट्रिक्स बताऊँगा जिनको फॉलो कर कर आप अपनी इस प्रॉब्लम को फिक्स करने वाले हो। सबसे पहले दोस्तों आपने अपनी मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों दूसरे नंबर पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगी साउंड एंड वाइब्रेशन, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों आपने देखना है कि आपका दोस्तों जो साउंड है वो म्यूट तो नहीं हुआ। इसके बाद दोस्तों आपने इसको साउंड पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपने रिंगटोन भी चेक करनी है कि कोई रिंगटोन आपकी म्यूट वाली रिंगटोन नहीं लगी है। अगर दोस्तों म्यूट वाली रिंगटोन है तो दोस्तों आपने उसको हटाकर दूसरी रिंगटोन लगा लेनी है। इसके बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो सकती है। अगर दोस्तों आपकी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती है तो आपने दोस्तों नीचे की ओर स्क्रॉल करना और यहाँ पर दोस्तों आपने सॉफ्टवेयर अपडेट में चले जाना है। सॉफ्टवेयर अपडेट में जाने के बाद दोस्तों आपने चेक करना है कि कोई आपको अपडेट तो नहीं आया हुआ है। अगर दोस्तों आपको कोई अपडेट आया रहता है तो आपने इसको अपडेट कर लेना है, क्योंकि दोस्तों कई बार बग्स के कारण भी आपको ये प्रॉब्लम आ जाती है। अपडेट करने के बाद भी दोस्तों आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। अगर दोस्तों फिर भी आपकी प्रॉब्लम ये फिक्स नहीं होती है तो दोस्तों लास्ट वाली इंपॉर्टेंट सेटिंग आपने अपने मोबाइल में कर लेनी है। इसके बाद दोस्तों इस सेटिंग को करने के बाद दोस्तों आपकी 100% ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। सबसे पहले दोस्तों आपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपने नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और जनरल मैनेजमेंट की आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगी, उस पर क्लिक कर लेना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और रीसेट की आपको सेटिंग मिलेगी, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक कर कर यहाँ से दोस्तों रीसेट सेटिंग कर देनी है पासवर्ड देने के बाद। जैसे दोस्तों आप अपने फ़ोन की रीसेट सेटिंग कर दोगे तो इसके बाद दोस्तों आपकी ये बग्स होती है या दोस्तों कोई प्रॉब्लम आती है तो इस प्रकार से दोस्तों सॉल्व हो जाएगी।